ये मारुति SX4 गाड़ी है, डीजल। विश्वकर्मा मोटर में इस गाड़ी का इंजन का काम हो रहा है। टाइमिंग चेन रिप्लेसमेंट। हमारे हेड मैकेनिक रितेश कुमार गुड़ हैं। इन्हें मुँह दिखाइए। रितेश जी हैं, ये लेते हैं। पूरी प्रॉपर तरीके से इसकी टाइमिंग चेन चेंज किया जा रहा है। हमारे विश्वकर्मा मोटर में एकदम जेन्युइन रेट में इंजन का काम होता है। एसी